कभी सोचा है कि कुछ लोग सोते हुए ट्रैक्टर जैसी आवाज क्यों निकाल रहे होते हैं? मेरा मतलब खराटे ले रहे होते हैं। नहीं तो सुनो, जब हम जाग रहे होते हैं तो हमारे गले के मसल्स टाइट रहते हैं, बिल्कुल हमारी बॉडी के मसल्स की तरह। इसलिए जब भी हम सांस लेते हैं तो इसमें से हवा आराम से गुजर जाती है और हमें कोई आवाज नहीं आती। लेकिन जैसे ही हम सोते हैं तो हमारी पूरी बॉडी के मसल्स के साथ साथ ये मसल्स भी रिलैक्स हो जाते हैं, जिसकी वजह से गले का रास्ता थोड़ा तंग हो जाता है। और अब जब हवा अंदर जाती है तो यही तंग रास्ता वाइब्रेशन पैदा करता है और वही वाइब्रेशन बनती है ये। तो अगली बार अगर कोई कहे कि खराटे ले रहे हो तो बुरा ना मानना, बस कहना भाई ये साइंस है।